सो हेलो फ्रेंड, राधे राधे। आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। एक न्यू ब्लॉग में गुड मॉर्निंग। सुबह के हो रहे हैं 6:11। बना रही हूँ खाना। आटा गूंद गया है, एक पे दाल चढ़ी है, एक पे चावल चढ़े हैं। चाय पी के फ्री हो चुके हैं और बाहर आपको दिखाती हूँ। भैया अभी बहुत अंधेरा है, ज़्यादा उजाला नहीं है। 6:11 हुए हैं और मेरा खाना 7 बजे तक रेडी हो जाएगा, क्योंकि बच्चे आज स्कूल नहीं जाएंगे। बुखार आया जुकाम की वजह से। आज तो मैंने भी स्वेटर डाल रखा है ठंड की वजह से। इतने दिन से स्वेटर नहीं डाला। आज ठंड कुछ ज़्यादा ही है, हवा चल रही है, मतलब रात से कुछ ज़्यादा ही है। 6 तारीख से ठंड हो रही है, लेकिन आज कुछ ज़्यादा ही हो रही है। दिखाऊंगी आगे का ब्लॉग। अभी अंधेरा है।